बताइए, मंडल कमीशन 1990 में आता है और इसे लागू होने में 2 दशक लग जाते हैं, लेकिन ईडब्ल्यूएस रातों रात लागू हो जाता है। जिस तरह से इस देश में संतोषी नाम की बच्ची भाग भाग कहते हुए मर जाती है, वहां इन अठलखिया लोगों को गरीब करार दे दिया जाता है। अरे जिस देश